सर्दी के मौसम में ज़ुकाम, खांसी और बुखार हर किसी को होना ही होता है। जिनकी दफ़ाई क़ुव्वत मज़बूत होती है, उन पर अलामतें कम आती हैं और जिनकी दफ़ाई क़ुव्वत कमज़ोर होती है, उन पर अलामतें जल्दी और ज़्यादा आ जाती हैं। इस मौसम में इतने सख्त और गंदे जरासीम आते हैं कि उनके लिए दवाइयाँ देना बहुत ज़रूरी हो जाती हैं और हिदायत बहुत ज़रूरी हो जाती हैं। जैसे पानी पीना और साफ सुथरा माहौल रखना, हाथों को साफ रखना, दफाई कुव्वत मजबूत करने वाली गजाएं, फल, गोश्त, सब्जियां, नट्स इस्तेमाल करना और अपने नमकियात को पूरा रखना। हर किस्म के जरासीम के लिए अलग दवा होती है और अलग दवा की अलग मिकदार और अलग मुद्दत तक देने से वो जरासीम मरता है। और ये अद्वियात की मिकदार हर बंदे के वजन और उसकी दिफाई कुव्वत के मुताबिक एडजस्ट की जाती हैं। दवाएं बच्चों और बड़ों के लिए जानलेवा भी साबित हो सकती हैं अगर आप उनको खुद से देंगे तो। बड़ी बीमारियों के लिए हल्की अद्वियात, जैसे लोगों को बुखार, गला खराब, शदीद बुखार हो रहा है और वो एरिथ्रोमाइसिन का खुद से इस्तेमाल कर लेते हैं या अमोक्सल या ऑगमेंटिन का खुद से इस्तेमाल कर लेते हैं, इन अद्वियात से हो सकता है कि उस जरासीम में रेजिस्टेंस पैदा हो जाए, वो जरासीम बाद में तेज दवाइयों को भी ना माने, जिसकी वजह से मरीज पर दवाइयां असर करना बंद कर सकती हैं, ऑक्सीजन या वेंटिलेटर पर जा सकता है और शदीद खराब हालात में जान का खतरा भी हो सकता है। आप खुद से एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल करना बंद कर दें। हमेशा डॉक्टर की हिदायत पर अमल करें और डॉक्टर से ही अपने सवालात के जवाबात लें।